अस्सलाम वालेकुम गाइस, एक बार फिर हम आपकी खिदमत में और फिर हम लोग रेंज पे आए हुए हैं। डिफरेंट पिस्टल्स को टेस्ट करेंगे। कैनिक है हमारे पास, ब्रेटर 92 FS है, फिर हमारे पास हमारी TP9 कॉम्पैक्ट है, और ये जो मेरा फेवरेट फॉर टुडे दैट इज़ द कोल्ट 1911, द ओल्ड मॉडल। वैसे ही रेंज पे एक रैंडम डे है, मैंने वैसे ही कहा कि थोड़ा आप लोगों के साथ अपने इमोशंस को शेयर करूँ। So just let's see, hope for the better. ऊपर जा रहे हैं बहुत ऊपर। आया सही। ट्रिगर पे फोकस करें सर, झटका न दें, सही आएगा, सेंटर आएगा। जी जी मेरी एरिया में बहुत है। आवाज़ सुना तो घरों में। अच्छा, घरों में बड़े हैं, शिकार किएगा। अच्छा, वहाँ तो मरू, वहाँ ये वाइट बोर सुअर बड़ा है। भी नहीं है, सब माड़ो वाली साइड पे निकल गया, दरिया की साइड। यहाँ सुना फैक्ट्री की साइड में बड़े हैं। हाँ, इधर बहुत है। यहाँ परमिशन लेके तो शिकार करेंगे। इसकी शिकार पाबंदी नहीं है मेरे ख्याल। पाबंदी तो नहीं है मेरे ख्याल, पर फिर भी एक होता है ना, कहीं फायरिंग कर, वाइल्ड लाइफ वाला सिस्टम तो है ना। ओफो, गाइस आज एक बार फिर मैं नजम इंसान से मानी यूनिवर्सल आर्म्स, आज जिससे पिस्टल का रिव्यू लेके आपको एक शॉर्ट इंट्रो ओवरव्यू है। ये वो है कोल्ट का 1911 इंग्रेव्ड कलेक्टर्स आइटम है। ये एक्चुअली वन ऑफ माय वेरी गुड फ्रेंड्स ओन्स इट। तो मैंने सोचा कि व्हाई नॉट शुड आई ब्रिंग दिस टू योर अटेंशन। हमारे पास किम्बरलैंड और कोल्ट का मौजूद है शॉप में, लेकिन ये मार्क 4 सीरीज़ है, कोल्ट की मार्क 4 सीरीज़ है ये इंग्रेव्ड। बहुत ज़बरदस्त, अभी हमने से तकरीबन 150 राउंड्स फायर किए हैं एंड इट वर्क्स लाइक अ चैम्प। बहुत ही एक्यूरेट, बहुत ही सॉफ्ट। अच्छा, इसके अंदर बीच में दो किस्म के लॉक्स होते हैं। एक लॉक इसका यहाँ ये होता है, जब तक ये पूरा प्रेस नहीं होगा ये फायर नहीं होगा, ठीक है। इसमें एक मॉडल आता है जो जिसके अंदर मैगजीन अगर निकला हुआ हो तो फायर नहीं होता, लेकिन इसमें हो जाता है लाइक दिस। दूसरे मॉडल में नहीं होता। इसमें दो लॉक्स हैं, एक ये है ग्रिप लॉक है और दूसरा एक ये लॉक होता है साइड लॉक, यहाँ से ये काम करता है। 7 शॉटर्स की मैगज़ीन कैपेसिटी होती है, लेकिन एक मेरे पास एक लॉन्ग मैगज़ीन इसका मौजूद है। ये राउंड चेक करें आप, इसका हैवी बड़ा राउंड है इसका। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग गन। थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा रिकॉयल है इसका, उसको हैंडल करना, उस जर्ग या उस रिकॉयल को हैंडल करना एक काफ़ी मतलब एक प्रोफेशनल बंदे का ही काम है। वैसे इट्स अ गुड पिस्टल, इट्स वेरी गुड फॉर सेल्फ डिफेंस, होम डिफेंस और फॉर, लेकिन जो इसकी ब्रीफ हिस्ट्री है वो वर्ल्ड वॉर 2 से, आई थिंक बल्कि वर्ल्ड वॉर 1 से आती है। इसकी 1911 से मुराद ये 1911 का मॉडल है, 1911 में इंट्रोड्यूस हुआ। ये जो टोला टोकारोव है वो इसी से इंस्पायर्ड है। ज़बरदस्त पिस्टल है, इट्स वेरी गुड। मैं इसके कंप्लीट रिव्यू के साथ आपके पास आ रहा हूँ। आज हम बस रेंज पे आए हुए थे, तो रेंज का मैंने क्विक ओवरव्यू दिया है इसका फ़िलहाल। इट्स अ वेरी रिलायबल गन। ग्रूव्स चेक करें, इसके ऊपर ग्रूविंग भी हुई है, बहुत ही ज़बरदस्त, वेरी नाइस ग्रूव्स। कैमरा जस्टिस नहीं कर रहा, लाइटिंग बहुत कम है आज, बट इट्स अ वेरी वेरी नाइस पिस्टल। और इसकी साइट्स देखें, बहुत ही ज़बरदस्त साइट्स हैं, बहुत ही एक्यूरेट एंड वेरी वेरी एक्यूरेट पिस्टल। मैंने अभी से काफ़ी बुल्सआई मारे हैं और जिससे मुझे आइडिया हुआ कि ये बहुत ही बेहतरीन पिस्टल है। हमारी शॉप पे ये मौजूद है, लेकिन वो इसके नॉर्मल मॉडल्स हैं। ये कलेक्टर आइटम है, तो ये हमारे पास नहीं है, तो एक दोस्त का पिस्टल है। शॉप पे हमारे पास जो पड़े हुए हैं, एक की प्राइस है 4.5 लाख और दूसरा हम लोग दे रहे हैं 4,16,000 का। तो थैंक यू वेरी मच। बाकी मैं इसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन के साथ एक दफ़ा फिर आपके पास आऊँगा। टिल देन me signing out from Najam and Sons via New Universal Arms. Thank you very much.
राइट गाइस 45 गोल्ड 1911 हम उसको ट्रायल करेंगे। सही टारगेट पे आ रही है, इससे मजा करेगा ये नया टारगेट है। गॉड ये क्या था ये क्या था भाई? अबे भाई ये तो बहुत हैवी रिकॉइल है यार इसमें। भाई तुम तो आउट जा, हैंडल ही नहीं हो रहा भाई, ये बहुत हरामी रिकॉइल है इसमें। शिट मेरे कानों की तो यहाँ नीचे कुछ नहीं होगा, इंद्रियां बच गई। नीचे कुछ नहीं होगा। तो ये मेरे मुंह में क्या है? शिकार है कल से शुरू, कल नहीं आगे कॉल लगवाई है उसकी बटे किधर चले गए भाई? भाई ये बराटा नहीं है। मुझे ही नहीं ओए ओए ऊपर। बहुत हमको ऊपर। थोड़ा उधर कर लें।